अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मंसूर टीवी 103 में खुश आमदीद। आज ये हमारे पास नोकिया का मोबाइल आया है, नोकिया 105 TA 1174। इसका मसला ये आ रहा है, इसके भी ये बटन नहीं काम कर रहे। 4 और #0 और स्टार, बाकी सारे ये काम कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, ये 3 बटन नहीं काम कर रहे और साथ में 4। और इसका चार्जिंग भी में भी प्रॉब्लम है। तो चार्जिंग लगा कर हमने चेक किया, ये देख सकते हैं आप कि इसका चार्जिंग जैक की बाहर आ गया है। ये देखें, चार्जिंग जैक भी टूटा हुआ है। तो इसको लगाते हैं। चलें दोस्तों, इसको खोल कर इसके ऊपर जो भी मसला मसाला है इसका क्लियर करते हैं। ये इसका मॉडल भी आप चेक कर सकते हैं, TA 1174। ये दोस्तों पानी में गिरा हुआ सेट है। ये आप देख सकते हैं कि इसका यहाँ से डैमेज हुआ है। ये इसकी सप्लाई वगैरह, जिसकी वजह से वो *0# बटन नहीं काम कर रहे। इधर हम जम्पर लगाएंगे इसको स्क्रैच करके। ये निकालते हैं इसका पेपर वगैरह जो बटनों वाला। ये देख सकते हैं आप, यहाँ से ये ऊपर पानी की वजह से बना हुआ था, जिसकी वजह से ये 1 और 4 बटन काम नहीं कर रहे थे। ये पीछे से इसकी जो सप्लाई डेड हो गई है। जो कनेक्शन है ये आप देख सकते हैं कि यहाँ से इसका आ रहा है, नज क्रैक हो गया। तो यहाँ से हम इसको स्क्रैच करेंगे, तो इसको जम्पर लगाएंगे। तो इसको अब सोल्ड करते हैं। सोल्ड करके फिर इसके ऊपर जम्पर, वायर की मदद से जम्पर लगाएंगे। तो जम्पर वायर की मदद से अब हम इसको जम्पर लग करेंगे। जो अजाफी वायर है इसको कट करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये इसका जम्पर लग गया। जो बटन नहीं चल रहे थे, *0#, तो अब ये इसका मसला हल हो गया। तो इसको हम चार्जिंग जैक लगाएंगे। पहले इसको सोल्ड करते हैं। पापा जी, तो इसको अब चार्जिंग जैक लगाते हैं। ये आप देखते हैं, नीचे से हल्की सी हीट देते हैं। ये आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसका चार्जिंग जैक लग गया। तो बड़े बड़े अच्छे तरीके से लग गया। तो चले अब इसको ना मुकम्मल बंद करते हैं। तो ये आप इसकी देख सकते हैं, जो हमने जम्पर वायर लगाई थी, ये आपको नज़र आ रही है। ये यहाँ से इसको स्क्रैच करके यहाँ से इसका पॉइंट निकाल के लगा दिए। ये चल गए इसके बटन। तो इसके ऊपर ये पेपर लगाते हैं बटनों वाला।
ये ऊपर शील्ड है प्लास्टिक वाली, तो इसको मुकम्मल इसको बंद करते हैं। ये इसकी बेस वगैरह तो उसकी केसिंग वगैरह लगा कर बैटरी डालकर इसको ऑन करते हैं। तो ऊपर इसकी केसिंग लगा कर उसको मुकम्मल चेक करते हैं। पूरी दुनिया तो ये चार्जिंग जैक भी लगा कर चार्जिंग केबल लगा के इसको चेक करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि चार्जिंग भी करने लग गया, तो इसके बटन भी काम कर रहे हैं अब सारे। ये आप देख सकते हैं स्टार हैश 0 बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है, तो चार्जिंग भी कर रहा है। अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर किया कीजिए, ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। ऐसे मोबाइलों के मतलब जो भी मुझे इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँ।